इसको। हाँ, ये कभी खराब नहीं हुआ? ये खराब भी होता है, सही मैकेनिक को बुला के सही करवाते हैं उसको। हाँ, खराब होता रहता है, बिल्कुल बिल्कुल होता है, सही हो जाता है, सही हो जाता है फिर वो। लेकिन आजकल तो टाइपराइटर का काम बहुत कम रह गया कम रह गया, ज्यादातर जगह। ज़्यादा कंप्यूटर पे काम हो रहा है। ये है कि इसकी भी ज़रूरत है, इसके बगैर भी काम बहुत से लोग नहीं होता, इसके भी कराना पड़ता है, इसके बाद लाजमी। अभी भी कोर्ट वगैरह के अंदर मशीन, टाइपराइटर मशीन रखी हुई है, जिनसे वो लोग काम करते हैं। क्या फर्क है, कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो इस पर ज्यादा करवाए जाते हैं और तो कोई फॉर्म वगैरह फिल कराना हो तो उसके टाइपराइटर भी होते हैं, कंप्यूटर पे नहीं होते वो। कंप्यूटर पे पूरा सारा सेटिंग करनी पड़ती है, इसके अंदर ये है कि आराम से सारा फॉर्म वगैरह फिल हो जाते हैं। जो मिसाइल का फार्म हो गया, पीआरसी का फॉर्म वगैरह हो गया, जो बट ट्रांसलेशन वगैरह हो गया, इकोनॉमिक ट्रांसलेशन उसकी मशीन पे होता है। लेकिन आपने देखा कि अभी काम थोड़ा ठंडा ही चल रहा है, उस तरह नहीं है। हाँ, पहले जैसा काम नहीं रहा, क्योंकि कंप्यूटर ने आगे टाइपराइटर की अहमियत ख़त्म कर दी है।